इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारे पेटीएम साउंड बॉक्स में आवाज नहीं आती है तो हम क्या करें। मतलब कोई पैसे डालता है तो उसकी आवाज नहीं आ पाती। तो सबसे पहले हमें उस सिचुएशन में करना क्या है, एक बार इसे मतलब ऑन करके बंद करके चालू कर लेना है। सबसे पहले हमें ये कर लेना है, ठीक है। तो अगर मान के चलो उसके बाद भी यहाँ पर ठीक नहीं होता है तो एक चीज आप चेक कर लीजिएगा कि अपने मोबाइल फोन को चेक करिएगा और पेटीएम बिजनेस एप्लीकेशन पर जाइएगा। वहां पर चेक करिएगा जो मैं सेटिंग्स आपको दिखा रहा हूँ जिनकी वजह से आवाज नहीं आती है वो सेटिंग्स आप चेक करिएगा। सबसे पहले यहाँ पर बिजनेस ऐप पर जाइए पेटीएम के। तो ये रहा यहाँ पर, इसे हम क्लिक करके खोल लेते हैं और यहाँ पर साउंड बॉक्स में जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर चेक करिए कि क्या क्या सेटिंग्स है, ये क्या क्या सेटिंग्स नहीं है, वो चीज आप चेक कर लीजिए, ठीक है। यहाँ से आप जब साइड में जाएंगे ना, इस पर खोल लीजिए, ठीक है, मोर इन्फो पर। अब यहाँ पर सबसे पहले आप क्या करिए कि यहाँ पर चेंज सेटिंग्स पर जाइए अपने इसके साउंड बॉक्स की और यहाँ पर चेक करिए कि लैंग्वेज सही है और टाइमिंग, ये जो सेटिंग्स है सब ऑन कर लीजिए। एक बार आप एक क्या करिए कि लैंग्वेज चेंज करके भी देख लीजिएगा इसकी, ठीक है। तो ये भी करना जरूरी है। और अगर मान के चलिए ये सब चीजें करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही है तो फिर क्या काम करिए, आप एक दफे इसका सिम निकाल कर दोबारा डालिए। पीछे से आपको मिलेगा, यहाँ से आप क्लिक करिए, इसको बाहर को निकालिए और उसके बाद आप इसे यहाँ से पीछे से खोल लीजिए। किसी भी बारीक सी चीज को आप डालेंगे और हल्का सा इसे ऊपर करेंगे तो ये एकदम खुल जाएगा यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो है सिम निकालिए, इसको साफ करके दोबारा इसमें एंटर कर लीजिए इसी तरीके से और उसके बाद आप इसे दोबारा लगाइए और ये जो है सिम दोबारा रिकनेक्ट करेगा एक दफे निकलने के बाद। उसके बाद इस तरीके से बोलेगा ये और उसके बाद आप चेक करिएगा कि आवाज चली है या नहीं चली है। नहीं चली है अगर तो फिर आप कस्टमर केयर से बात कर सकते हैं इसके। तो देखिए यहाँ पर कस्टमर केयर नंबर जो है आपका इस तरीके से रहेगा, ठीक है। यहाँ पर यू आर लुकिंग द कस्टमर केयर नंबर हेल्पलाइन, इस तरीके से आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो आप इससे रीच आउट कर सकते हैं, अपने पेटीएम साउंड बॉक्स के बारे में जान सकते हैं और कोई सोल्यूशन होगा तो वही बता देंगे। तो ये प्रोसेस रहता है इसका सिंपल सा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।